हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मीट्स ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट। दोस्तों, करंटली अभी मेरे पास 4 बेस एंड ट्रेबल बोर्ड है और 5वां जो है वो लगा हुआ है 6283 एम्पलीफायर, जो कि मैंने आपको बोला था कि उसके साथ मैं बेस ट्रेबल ऐड करके उसकी साउंड टेस्टिंग आपको दूंगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो बात कर दें यहाँ पे जो अवेलेबल है चारों के चारों बेस एंड ट्रेबल बोर्ड जो है 3 बैंड की बेस एंड ट्रेबल बोर्ड है और कौन सी कहाँ की है, किसकी है, डिज़ाइन सारा कुछ मैं बताऊँगा और साउंड टेस्टिंग की वीडियो भी इसके साथ ही होने वाली है। ये जो बोर्ड है दोस्तों, ये वीडियो रोकोला का है और ये डुअल सप्लाई से ऑपरेट होता है। यहाँ पे जनरेटर के थ्रू इसको रेगुलेट किया गया है सप्लाई। तो दोस्तों, इसकी बैक साइड में दिखा देता हूँ। ये है इसकी बैक साइड, देख लीजिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसकी बैक साइड भी देख लीजिए। ये वीडियो रोकोला का ही है और ये भी वीडियो रोकोला का ही है। और ये दोस्तों सिंगल सप्लाई का है। ये सिंगल सप्लाई 12 वोल्ट से आप चला सकते हैं इसको। ये डुअल सप्लाई का है। और 3rd नंबर पे है दोस्तों इलेक्ट्रो इंडिया का। इलेक्ट्रो इंडिया का डिज़ाइन किया हुआ है। बैक साइड देख लीजिए इसका। ठीक है दोस्तों, ये इलेक्ट्रो इंडिया का डिज़ाइन किया हुआ है। इलेक्ट्रो इंडिया का डिज़ाइन है ये भी डुअल सप्लाई पे है। इसमें क्या है कि रेगुलेटर आपको लगा हुआ मिल जाएगा। तीसरा बोर्ड है दोस्तों, ये है इंडोनेशिया का डिज़ाइन किया हुआ। जो डिज़ाइनर है इसके इंडोनेशिया का डिज़ाइन किया हुआ, मतलब डिज़ाइनर इंडोनेशिया के हैं इसके। और इसकी बैक साइड देख लीजिए। तो इन चारों में बात करें किसकी क्वालिटी, तो इन चारों में बात करें किसकी क्वालिटी सही मुझे लगी, तो सबसे अच्छी क्वालिटी इस बोर्ड की है दोस्तों। यहाँ पे आईसी देख लीजिए। आईसी है LM324। तो दोस्तों, मैं सभी की आईसी आपको बताना चाहता हूँ कि कौन सी आईसी लगी हुई है। तो इसमें लगी हुई है दोस्तों, जो वीडियो रोकोला का है इसमें लगी हुई है 5532 दोनों ही आईसी। और ये भी वीडियो रोकोला का है, इसमें 4558 है। और इसमें मैंने लगाया है, दिखाता हूँ मैं दोस्तों, इसमें 5532 में लगाया है ये इलेक्ट्रो इंडिया के बोर्ड में। और इसमें तो आप कोई भी आईसी, तीनों आईसी यूज़ कर सकते हैं। जैसे डुअल ऑप एम्प नहीं, क्वाड ऑप एम्प यूज़ कर सकते हैं जो अभी फ़िलहाल अवेलेबल है। जैसे LM324 यूज़ कर सकते हैं, TL084 यूज़ कर सकते हैं, TL074 यूज़ कर सकते हैं। तीनों ही आईसी, तीनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसकी साउंड काफ़ी अच्छी है दोस्तों। तो चलिए साउंड टेस्टिंग देखते हैं। हेडफोन का यूज़ ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। सो दोस्तों, यहाँ पे है 5th नंबर की बेस एंड ट्रेबल बोर्ड जो, और ये 6283 के साथ कनेक्ट है दोस्तों। यहाँ पे देखिए, इनपुट यहाँ पे दी गई है और इसकी जो आउटपुट होगी वो डायरेक्ट 6283 की इनपुट में दी गई है। तो देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने जस्ट एक रेजिस्टेंस लगा दिए 1 वाट की। सो दोस्तों, इसे आप 15015 दे सकते हैं BT बोर्ड को। तो एनसीएस से प्ले करते हैं और यहाँ से इंक्रीज।
यहाँ पे 6283 की आउटपुट भी ठीक ठाक है। और आप स्पीकर प्ले कर सकते हैं 10 इंच तक के भी। और ज़्यादा वॉल्यूम पे ये आवाज़ तो इसकी फटेगी ही फटेगी। ज़्यादा वाट की ये ऐसी नहीं है। और हीट सिंक पे मुझे उतना ज़्यादा हॉट नहीं लग रहा है इसका हीट सिंक। तो कुछ ही टाइम के लिए प्ले किया हमने, तो इस वजह से। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। और इसके साथ अब कनेक्ट करेंगे जो सिंगल सप्लाई की बीटी बोर्ड है, और उसकी 2 बीटी बोर्ड में कनेक्ट करूँगा सिंगल सप्लाई वाली अगली वीडियो में। और साथ ही साथ इस जो मोनो बोर्ड है इसके साथ भी कनेक्ट करेंगे सभी बीटी बोर्ड अगली वीडियो में। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय भारत।